यहां तो काम कौन सा लगो। उजाला मांगने आया था रोशनी की भीड़ से, हम अपना घर ना जलाते तो और क्या करते। खुद को जलना पड़ेगा, पढ़ने का मन नहीं होना तो भी पढ़ना पड़ेगा, सिर दर्द हो तो भी पढ़ना पड़ेगा, चलते चलते भी पढ़ना पड़ेगा, नींद आ रही हो तो भी पढ़ना पड़ेगा।